ऑल ऑफ़ यू आज का हमारा टॉपिक है तरक्की पसंद तहरीक इसका तारुफ देखते हैं अलीगढ़ तहरीक के बाद तरक्की पसंद तहरीक दूसरी शौरी तहरीक थी जिसके जेर असर हमारे अदब को बस अहम तब्दीलियों से दो चार होना पड़ा जिन लोगों ने उर्दू अदब के मुख्तलि शोबों को तोज्जह से मुत किया है इनसे यह हकीकत पोशिदा नहीं कि हमारी जबान में शेर व अदब का एक बड़ा जख़ीरा इस तहरीक की पैदावार है तरक्की पसंद तहरीक तरक्की पसंद मुसनिफ़ी के नाम से हमारे मुल्क में जो तहरीक उन्नीस सौ पैंतीस में शुरू हुई इसकी ये खूसियात नज़र में रखने की है कि पहली अदबी तहरीक थी जिसने न सिर्फ पूरे मुल्क के अदीबों को एक नज़रियाती रिश्ते में मुंसलिक करने की कोशिश की बल्कि हिंदुस्तान की दूसरी जबानों में भी अतमाद का वसीला बन गई तरक् पसंद तहरीक का पस मंज़र हिंदुस्तान में कौमी बेदारी की जो लहर उठी थी इसमें बुनियादी तौर पर यहाँ के सियासी व अकतदी हालात का ज़्यादा दखल था उन्नीस सौ पाँच के इन रूस से सारी दुनिया में अवमी तहरीकों का धारा फूट पड़ा और एशिया के महकूम ममालिक अपनी गहरी नींद से चौक उठे फिर उन्नीस सौ तैतीस में जर्मनी में हिटलर की सरगर्दगी में फाशिज़म ने सर उठाया और पूरे यूरोप को एक सियासी बहरान और दूसरी जंग अजीम के आसार से पूरे मग़रब में जो हलचल पैदा हो गई इसका असर मग़रबी हिंदुस्तानी तलबा पर का पर पड़ा जो यूरोप में यूनिवर्सिटियों में अली तालीम हासिल कर रहे थे ख़ासतौर पर उन तलबा पर जो यूरोप में यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल कर रहे थे तरक् पसंद तहरीक का पस मंज़र इन तलबा में सज्जा जहिर भी थे जो अंगारे के मुसनफिन में से थे इन बेदार और ज़... नौजवानों को इस जमाने के सियासी मसाइल ने झंझोड़ कर रख दिया था नौजवानों के इस ग्रहों ने आहिस्ता आहिस्ता उन्नीस सौ पैंतीस में एक अदबी हल की शक्ल अख्तियार कर ली इस हल्के में सज्जाद जहीर के अलावा अंग्रेज़ी जबान के अदीब और नावल निगार मल्क राज बंगाल के अदीब डॉक्टर ज्योति घोष और उर्दू के एक अदीब व शायर मोहम्मद दिन तासी शामिल थे तरक्की पसंद तहरीक की शुरुआत इस अदबी हलक की शक्ल में मुस्तिल तहरीक की शक्ल इख्तियार की गई बाद में जो यह अदबी तहरीक जो थी वो एक मस्तकिल तहरीक की शक्ल इख्तियार कर गई 1935 में सज्जा जहीर हिंदुस्तान आए और उन्होंने अपनी इस स्कीम को अमली जामा पहनाया आता आहिस्ता हर जबान के अदीब व शायर इस मनसूबे की तायद की और हिम्मत अफजाई की चुनाचा तरक्की पसंद अदीबों का एक वसी हल्का बन गया जिसमें मौलवी अब्दुल्हाक प्रेमचंद और जोश मलियावादी जैसे अदीब शायर शायर तरक्की पसंद तहरीक की मकबूलियत तरक् पसंद मुसनिफिन की इस तहरीक ने तीन चार महीनों में इस कदर मकबूलियत हासिल कर ली के मुल्क में हर तरफ से इस रुझान की तायद होने लगी ये ये हिंदुस्तान में पहली अदबी तहरीक थी जिसमें न सिर्फ उर्दू के अदीब शामिल थे बल्कि दूसरी जबानों की अदीबी मुश्तर प्लेटफॉर्म में जमा हो रहे थे सॉरी फॉर बैकग्राउंड ग्राउंड डिस्टर्बेंस तरक् पसंद तहरीक मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसों पर मुश्तमल थी जिसकी पहली कॉन्फ्रेंस अप्रैल में उन्नीस सौ छत्तीस में लखनऊ में हुई जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की प्रेमचंद की हैसियत से हमारी जबान के जबान में एक बुलंद पाया और मुस्त अदीब की थी इसलिए इनकी रहनुमाई ने नौजवानों को एक रोशनी मिली और इस तहरीक के असूल वादे तौर पर सामने आए अपने खुदबे में प्रेमचंद के अल्फाज थे तो पहली कॉन्फ्रेंस जो है इसमें प्रेमचंद के अल्फाज थे हमारी कसौटी पर वह दब खरा उतरेगा जिसमें नजर नजर हो आज़ादी का जज्बा हो हुस्न का जौहर हो तामीर की रूह हो जिंदगी की हकीकतों की रोशनी हो जो हम में हरकत हंगामा और बेचैनी पैदा करे सुलाई नहीं क्योंकि अब ज्यादा सोना मौत की अलामत होगी तरक्की पसंद तहरी की दूसरी कॉन्फ्रेंस तरक्की पसंद मुसनफिन की दूसरी कुल कॉन्फ्रेंस कलकत्ता में हुई और इसकी सदारत मुल्क राज आनंद ने की तीसरी तीसरी कुल कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ बयालीस में दिल्ली में हुई और इसकी सदारत डॉक्टर अब्दुल अलीम ने की 1945 में चौथी कॉन्फ्रेंस हैदराबाद में हुई और इसकी सदारत हसरत मोहानी ने की उन्नीस में पांचवी कॉन्फ्रेंस लखनऊ में हुई और इसकी सदारत रशीद अहमद सिद्दीकी ने की उन्नीस में तरक् पसंद अदीबों की छठी कॉन्फ्रेंस भीमरी में हुई और इसकी सदारत मशहूर नख राम बिलास शर्मा ने की 1952 में तरक्की पसंद अदीबों की सातवीं कॉन्फ्रेंस दिल्ली में हुई और इसकी सदारत कृष्ण ने की 1952 में तरक्की पसंद मुसनिफ़िन की आठवीं और आखिरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस हैदराबाद में मुनदद हुई तरक्की पसंद तहरीक के असर कुछ अरसे में तरक्की पसंद अदीबों की इस तहरीक को हिंदुस्तान की तमाम जबानों में जो मकबूलियत हासिल हुई इसकी मिसाल मुश्किल से मिलेगी टाइगोर इकबाल प्रेमचंद अब्दुल हक जवाहर लाल नेहरू जयप्रकाश नारायण जैसे अदीबों और सियासतदानों ने इस तहरीक के मकसद को लबेक कहा और हर तरह से इनकी हिम्मत अफजाई की हर जगह नौजवान इस रोजा रुझान से मुतासर हो रहे थे और इनकी इस तहरीक में एक नया मंशहूर जन्म ले रहा था बहुत से रिसाले हफ्तावार अखबार तरक् पसंद तहरीक तर्जुमान बन गए फिर कुछ ही दिनों बाद तरक् पसंद अदीबों का अपना रिसाला नया अदब लखनऊ से जारी हुआ जिसमें सरदार जाफरी और मजाज ने काम करना शुरू किया और तमाम जबानों के अदीबों के नौ फन पारे भी इसमें शायद हुए जो तरक्की पसंद तहरी के बाद पहलुओं की वजाहत करते थे इस तहरीक ने यूं तो तमाम अदबी असनाफ़ को मुतासर किया लेकिन अफसाना शायरी और तनकीद को खास तौर से मुतासर किया तरक्की पसंद अफसाने की रवायत बर रास्त प्रेमचंद की हकीकत निगारी से जुड़ी है प्रेमचंद ने सबसे पहले उर्दू अफसाने की जिंदगी की हकीकतों से बर रास्त रोशनाश किया और इसे कौमी जज्बा जहनी कश्मकश और समाजी मतभेदों का तर्जुमान बनाया। तरक् पसंद अफसाना निगार में सबसे खावा शख्सियत कृष्णचंद की है तरक्की पसंद तहेदी रात में हम देखते हैं उन्होंने समाज के सताए हुए तबका कृष्ण ने जिन उन्होंने समाज के सताए हुए तबका के मसाले बड़े उम्दा अंदाज़ में बयान किए हैं जिंदगी के मोड़ पर नज़ारे टूटे हुए तारे जिंदगी के मोड़ पर नज़ारे टूटे हुए तारे अनदाता तीन गुंडे दे अजना अच... से से आगे वगैरह इनके अफसानों के जिक्र मजबूे है राजेंद्र सिंह वैदिक का शुमार तरक्की पसंद अफसाना निगारों के सफे अवल में होता है उन्होंने इंसानी दुखों परेशानियों और मरहूमियों को अपने अफसानों का मौजू बनाया तरकी पसंद तहरीक की, तह, तहरीक ने शायरी अफसाना निगारी के अलावा उर्दू जबान के जिस शोबे को ज्यादा मुतासर किया वो अदबी तनकीद है इस तहरीक की बदौलत उर्दू तनकीद को नया जहन, नया मिजाज और एक मुनफरद किरदार नसीब हुआ जो तरक्की पसंद तहरीक का मरून मनत है तरक् पसंद तहरीक के उन्नीस सौ अड़तीस में लिखा गया सज्जा जहर का एक नावल लंदन की एक रात बहुत मशहूर है इसमें ऊँचे तबके के हिंदुस्हनी कैफियत साम्राज्यत के, के खिलाफ शदीद नफरत और अंदर ही अंदर रखने वाली आके असाफ भी दिखाए जा सकते है इसके बाद क्रिश्चियन के नाम सरफेरिस्ट फहरिस्त है उन्होंने सैतालीस नावल लिखे जिनमें शिकस्त जब खेत जागे उल्टा जरा गद्दार वीर यादव की चनार आसाम रोशन है आसमान रोशन है वगैरह नावल काबिल जिक्र है इसमें चुखताई के नाम भी खुदी अहमियत का हामिल है तेरी लकीर इनका शाहकार नावल है इसके अलावा जिद्दी दिल की दुनिया और एक खतरा खून मासूमा काबिल जिक्र नावल है दरअी पसंद अफसाने का आगाज अंगारे से होता है अंगारे में शामिल अफसानी में सज्जा जही अहमद अली रशीद जहां और महमूद महमूदुलजफ़र काबिल है क्रिश्चंद का दिल्स में ख्याल दोपहर लाग लंबी सड़क इनकी खा, मकबूल अफसाने हैं हयातलनासारी का अफसानवे मजमु अनोखी मुसीबत भी काबिल जिक्र है तरक्की पसंद तहरीक के असर जो ड्रामे लिखे गए इनमें सबसे पहले का ड्रामा प्यार है बहुत मशहूर है इसके अलावा रशीद जहा और महमूद ने भी ड्रामे लिखे औरत और अमीर का महल इनके ज़्यादा कामयाब हैं तरक्की पसंद तहरीक के असर कन्हैया लाल कपूर के मजामिन का पहला मजमु संग व नाम से शाये हुआ किस किश ने हवाई ख़िले के नाम से मजामिन का मजमू शाये किया इस तरह तरक्की पसंद के तहरीक के जे उर्दू अदब ने बहुत तरक्की की और ख़ास कर नसरी अदब को चार चाँद लगा दिया सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस बैकग्राउंड नॉइज और क्योंकि मैं छोटा बच्चा है काफ़ी शोर करता है उसके लिए आप सबसे मैं आजरत चाहती हूँ तो आज हमने देखा तरक्की पसंद तहरीक okay, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक तो अपना ख्याल रखिए अल्लाह हाफिज़ I know mommy. Well, great me.